हेलो दोस्तों, मैं आपको कोल्ड और कफ़ के लिए रेसिपी बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले इसमें डालेंगे अजवाइन, फिर हमारी इलायची आएगी कूटी हुई। इसके बाद हम इसमें डालेंगे काली मिर्च के 4 से 5 दाने, उनको अच्छे से कूट लेंगे। और एक लौंग, उसको भी अच्छे से कूट लेंगे। और फिर हम इसे अपने पैन में डाल देंगे। और अब इसमें जाएगा एक छोटा टुकड़ा जिंजर का, उसको अच्छे से कूट लेंगे। और मैंने एक कप में थोड़ा सा शहद डाल के पहले ही रख लिया है। अब हमारा काढ़ा बनकर रेडी हो गया है। आप सबका धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए। ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। थैंक यू।